अरे पानी और भी ऊपर आ रहा है। हमारे घर पूरे डूब गए। जल्दी ऊंचाई की तरफ चलो। सब लोग मेरे पीछे आओ। बेटा, मेरा हाथ बिल्कुल मत छोड़ना। हाँ? जल्दी चलो, वक्त बहुत कम है। अरे पुल टूट चुका है। अब हम दूसरी तरफ कैसे जाएंगे? वहाँ एक बड़ी नाव आ रही है। जल्दी सब लोग इधर आ जाओ। अल्लाह का शुक्र, मदद आ गई। जल्दी बच्चों को पहले नाव में बिठाओ। सब लोग आराम से उतारिए। यहाँ आप सब महफूज हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र, मेरा परिवार महफूज है।